ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਇੱਥੇ ਉਹਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਆ, ਆ ਵੇਖੋ ਪਹਿਲੀ ਜਿਹੜੀ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਪੁਆਇੰਟ ਹੈ ਨਾ, ਇਹੋ ਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਿੰਟ ਦੇ ਰਿਹਾ ਆ। ਪਿਛਲੇ ਪੈਰਾਗ੍ਰਾਫ ਚ ਅੱਛਾ ਆਪਾਂ ਕੀ ਪੜਿਆ ਸੀਗਾ, ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਥੋੜਾ ਚੇਤਾ ਰਹੇ, ਕੀ ਪੜਿਆ ਸੀਗਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੁਝ ਸਟੈਪਸ ਲਏ ਸੀਗੇ, ਤੇ ਇੱਥੋਂ ਉਹਨੇ ਕੀ ਸਟਾਰਟ ਕੀਤਾ ਆ, ਹਾਊ ਐਵਰ, ਮਤਲਬ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਸਟੈਪ ਲਏ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉਲਟੇ ਕੁਛ ਲਿਖਣ ਲੱਗਾ ਆ। ਹਾਂਜੀ, ਤੋ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜੇ ਲਿਸਟ ਆਫ ਹੈਡਿੰਗ ਹੁੰਦੇ ਆ ਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਆ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਆ, ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਲਿਸਟ ਦਿੱਤੀ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਇਹਦਾ ਮੀਨਿੰਗ ਸਮਝਣਾ ਜਿਹੜਾ ਆ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੁੰਦਾ ਆ। ਹੁਣ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਹੁਣੇ ਹਾਲੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਜਨਰਲ ਲਿਮਿਟੇਸ਼ਨ ਆਫ ਅਰਲੀ ਰਸ਼ੀਅਨ ਪਲੇਗ, ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਬਿਮਾਰੀ ਸੀਗੀ ਉਹਦੀਆਂ ਕੁਝ ਠੀਕ ਕਮੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ, ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਸੁਧਾਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕੁਝ ਸਟੈਪ ਲਏ ਸੀਗੇ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਕਮੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ। ਸਮਝ ਗਏ ਗੱਲ? ਠੀਕ ਇਸ ਹੈਡਿੰਗ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਬਣਦਾ ਹੈ। ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਦੂਸਰੇ ਵਾਲਾ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਸੀਗਾ ਕਿ ਸਰ ਮੈਨੂੰ ਫਰਸਟ ਵਾਲਾ ਵੀ ਲੱਗਦਾ ਆ, ਫਰਸਟ ਵਾਲੇ ਦਾ ਕੀ ਮਤਲਬ ਆ ਕਿ ਆਊਟ ਬ੍ਰੇਕ, ਆਊਟ ਬ੍ਰੇਕ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਤੇ ਕਹਿਰ ਆ ਜਾਣਾ, ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਠੀਕ ਹੈ ਬਿਮਾਰੀ ਸੀਗੀ ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜਾ ਸੀਗਾ ਉਹ ਕਹਿਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਤੇ ਕਿਉਂ ਹੋਇਆ ਉਹ ਕਹਿਰ, ਐਜ਼ ਏ ਰਿਜ਼ਲਟ ਆਫ, ਮਿਲਟਰੀ ਕੈਂਪੇਨ ਸੀ। ਹਾਂ ਜਾਨੀ ਕਿ ਮਿਲਟਰੀ ਨੇ ਕੈਂਪੇਨਿੰਗ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ, ਜਾਨੀ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕੀਤਾ, ਉਹ ਇਧਰ ਉਧਰ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋਣਗੇ, ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਇਸ ਬਿਮਾਰੀ ਨੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਹਿਰ ਢਾਇਆ ਲੋਕਾਂ ਤੇ, ਜਾਨੀ ਕਿ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਧ ਗਈ ਇਹ ਬਿਮਾਰੀ। ਰੀਜ਼ਨ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਵਾ ਕਿ ਮਿਲਟਰੀ ਦੀ ਕੈਂਪੇਨਿੰਗ ਕਰਕੇ ਇਹ ਵਾਲੀ ਬਿਮਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਵਧੀ ਆ। ਤੁਸੀਂ ਦੋ ਮੈਨੂੰ ਹੈਡਿੰਗ ਦੱਸੇ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਆ ਰੀਡ ਆਊਟ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰਨਾ। ਦੇਖੋ ਆ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਪੈਰਾਗ੍ਰਾਫ ਆ, ਇਸ ਹਾਂਜੀ ਪੈਰਾਗ੍ਰਾਫ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਰੀਡ ਤਾਂ ਕੀਤਾ ਜਾ, ਪਰ ਸਹੀ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ। ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਇਹਨੇ ਸਿੱਧਾ ਲਿਖਿਆ ਇਨ ਹਾਫ ਆਫ ਦਾ 17th ਸੈਂਚੁਰੀ। ਪਹਿਲੀ ਤੇ ਗੱਲ ਇਹ ਕਿ ਇੱਥੇ ਆਪਾਂ ਥੋੜੇ ਥੋੜੇ ਨੋਟਸ ਬਣਾਉਣੇ ਆ ਨਾਲ ਨਾਲ ਪੰਜਾਬੀ ਜਾਂ ਹਿੰਦੀ 'ਚ, ਕਿ ਜਾਣੇ ਕਿ ਇਹ ਟਾਈਮ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਵਾ, ਕੁਛ ਪੁਰਾਣੇ ਟਾਈਮ ਦੀ। ਓਕੇ, ਇਸ ਟਾਈਮ 'ਚ ਕੀ ਹੋਇਆ, ਰਸ਼ੀਅਨ ਅਥਾਰਿਟੀ ਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਨਾ, ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ। ਕਾਹਦੇ ਤੇ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ? ਆਪਣੇ ਬਾਰਡਰਸ ਤੇ। ਕਾਹਦੇ ਓਕੇ ਵਾਸਤੇ ਕੰਟਰੋਲ ਕੀਤਾ? ਟੂ ਪ੍ਰੀਵੈਂਟ, ਕਿ ਤਾਂ ਕਿ ਬਿਮਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਸਾਡੀ ਕੰਟਰੀ 'ਚ ਨਾ ਆਵੇ, ਜਿੱਦਾਂ ਕੋਰੋਨਾ ਜਿਹੜਾ ਆ, ਕੋਰੋਨਾ ਨੂੰ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆਪਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਔਰ ਇਸ ਬਿਮਾਰੀ ਨੂੰ ਅੱਗੋਂ ਉਹਨੇ ਕੌਮਾ ਦੇ ਕੇ ਦੱਸਿਆ ਵਾ ਕਿ ਇਹ ਬਿਮਾਰੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖਤਰਨਾਕ ਸੀਗੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਇੰਨੀ ਗੱਲ ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਇੱਥੋਂ ਠੀਕ ਤੱਕ। ਹੁਣ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਫਿਰ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਨ ਬਾਰੇ ਉਹਨੇ ਗੱਲ ਜ਼ਰੂਰ ਕੀਤੀ ਆ, ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਲਾਇਆ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਜਰਸ ਲਏ ਸੀਗੇ, ਸਟੈਪਸ ਲਏ ਸੀਗੇ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਉਹਨੇ ਲਿਖੀ ਆ ਕਿ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਆ ਡਿਜ਼ੀਜ਼ ਦੇ ਬਾਰੇ ਉਹ ਰੈਗੂਲਰਲੀ ਰਿਪੋਰਟ ਹੋ ਰਹੀ ਸੀਗੀ, ਵੀ ਕਿੱਥੋਂ ਆ ਰਹੀ ਆ, ਕੌਣ ਆ ਰਿਹਾ ਵਾ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਟੂ ਦ ਟੀ ਸਟਾਰ ਸਕੋਟ। ਔਰ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਸੀਗੀ, ਇਹ ਵਾਲੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਕਿੱਦਾਂ ਆ ਰਹੀ ਸੀਗੀ, ਥਰੂ ਕਿੱਦਾਂ ਆ ਰਹੀ ਸੀਗੀ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਵੇਰੀਅਸ ਮੀਨਸ ਮੀਨਸ ਦੇ ਥਰੂ। ਔਰ ਉਹ ਵਾਲੇ ਮੀਨਸ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਅੱਗੋਂ ਦੱਸੇ ਹੋਏ ਆ, ਜਿਵੇਂ ਚੈਨਲ ਆ, ਮਿਲਟਰੀ ਪਰਸੋਨਲ ਡਿਪਲੋਇਡ ਅਬਰੋਡ ਆ, ਅੰਡਰ ਕਵਰ ਏਜੰਟ ਸੀਗੇ, ਨੈਟਵਰਕ ਸੀਗੇ, ਆਹ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਇਹ ਸੋਰਸਿਸ ਹੈਗੇ ਆ। ਇਸ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਸੀਗੀ, ਇਸ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਕਲੈਕਟ ਕਰਨ ਦੇ, ਸਮਝ ਆਈ ਗੱਲ? ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਤੇ ਇਸੇ ਹੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਉਹਨੇ ਅੱਗੋਂ ਜਿਹੜਾ ਆ ਫਿਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਦੇ ਨਾਲ ਦੱਸਿਆ ਆ, ਸਮਝ ਗਏ ਗੱਲ? ਜਾਨੀ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਆ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਵਾ ਪਿੱਛੇ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਕਲੈਕਟ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰਦੇ ਸੀ, ਉਹਨੂੰ ਉਹਨੇ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਦੇ ਨਾਲ ਦੱਸਿਆ ਆ ਕਿ ਹੈੱਡ ਆਫਿਸ ਜਿਹੜੇ ਹੈੱਡ ਸੀਗੇ ਕਸਟਮ ਆਫੀਸਰ ਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਨਸਟਰਕਸ਼ਨਸ ਦਿੱਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕੁਐਸਚਨ ਪੁੱਛਣੇ ਆ ਫੋਰਨਰ ਤੋਂ ਬਿਮਾਰੀ ਦੇ ਬਾਰੇ, ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਕੰਟਰੀ ਤੋਂ ਉਹ ਆ ਰਹੇ। ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਮੇਰੀ ਗੱਲ? ਹੁਣ ਇਸ ਪੈਰਾਗ੍ਰਾਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਨ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਗਈ ਆ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਦੀ, ਤੇ ਉਹ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਅੱਗੋਂ ਕਿੱਦਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਲੈਕਟ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਆਪਣੇ ਆਫੀਸਰ ਨੂੰ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਵਾ। ਤੇ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੁਝ ਸਟੈਪ ਲਏ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਪਿੱਛੇ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਆ ਕਿ ਬੈਸਟ ਆਂਸਰ ਇਹਦਾ ਕੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਪਹਿਲੇ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਸੀਗਾ ਕਿ ਇਸ ਬਿਮਾਰੀ ਨੇ ਮਿਲਟਰੀ ਕੈਂਪੇਨ ਕਰਕੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਹਿਰ ਢਾਇਆ, ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੁਝ ਹੈ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ? ਨਾ ਇਹ ਹੋ ਗਿਆ ਕ੍ਰੋਸ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਸਿਸਟੇਮੈਟਿਕ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸ ਗੈਦਰਿੰਗ ਅਬਾਊਟ ਐਕਸਟਰਨਲ ਕੇਸਿਸ ਆਫ ਪਲੇਗ। ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸ ਗੈਦਰਿੰਗ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੈਗਾ ਆ, ਕਿ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਸਿਸਟੇਮੈਟਿਕ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਗੈਦਰ ਕੀਤੀ, ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਟ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਬਾਹਰੋਂ ਕੀਤੀ ਬਿਮਾਰੀ ਆ ਰਹੀ ਸੀ। ਸੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਹਾਂ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਵਾ ਤੁਹਾਨੂੰ? ਹਾਂ ਹਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਤੋ 100% ਇਹਦਾ ਆਂਸਰ ਇਹੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਬਾਕੀ ਵੀ ਆਪਾਂ ਰੀਡ ਆਊਟ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ। ਅਰਲੀ ਫਾਰਮ ਆਫ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਫਾਰ ਪਲੇਗ ਵਿਕਟਮ, ਇਹ ਸਮਝ ਆਇਆ ਇਹਦਾ ਕੀ ਮਤਲਬ ਹੈ?
अर्ली फॉर्म ट्रीटमेंट रहेगा, अर्ली फॉर्म ऑफ ट्रीटमेंट की ट्रीटमेंट कोई अगर गल नहीं ना ट्रीट कीती इस पैराग्राफ च, ठीक गल नहीं। हाँ जी है। बहुत सारे स्टूडेंट नु लगूगा कि उन्होंने 17th सेंचुरी लिखा सी इस करके फटाफट ला देंगे, लेकिन इथे ट्रीटमेंट की गल हो रही है। नेक्स्ट जो उन्होंने लिखा ठीक है जनरल लिमिटेशन, मैं तुहानू हुणे समझा के हटिया ये वाला कि जिहड़ा ए प्लेग सीगा उन्होंने जिहड़े स्टेप लाए सीगे कंट्रोल करन वास्ते, उहदे विच कुछ कमियां सीगियां। कमियां दे बारे तो उन्हें कुछ दस्या नहीं, हाले तो उन्होंने स्टेप लेने शुरू कीते आ। सो हाँ जी लिमिटेशन की कोई गल नहीं हुई इहदे च, ये भी नहीं आऊगा। नेक्स्ट पार्टली सक्सेस, सक्सेस दी भी कोई गल नहीं हुई। पार्टली सक्सेसफुल बैन, कि उन्होंने बैन लाया सीगा फॉरेन स्टेट्स ते अफेक्टेड बाय प्लेग, ते ओ वाला बैन जेड़ा पार्टली सक्सेसफुल होया। पार्टली सक्सेसफुल दा मतलब ज्यादा नहीं, थोड़ा थोड़ा बहुत ओदा असर थोड़ा जी। होया है। एदे हाँ बारे उन्हें जी कुछ नहीं दस्या होया हाँ जी कि उन्होंने बैन लाया सीगा उन्हां ते, हाले तां उन्होंने इन्फॉर्मेशन इकट्ठी कीती आ। होस्टाइल रिएक्शन दा मतलब कि एक दूसरे नु दुश्मन दी नजर दे नाल देखदे सीगे। होस्टाइल रिएक्शन फ्रॉम फॉरेन स्टेट्स टू रशियन एंटी प्लेग मेजर्स, जिहड़े रशियन एंटी प्लेग मेजर सीगे फॉरेन स्टेट वाले उन्होंने एज ए दुश्मन दे तौर ते लै रहे सीगे कि इन्होंने गलत कीता आ ये चीज, ठीक है जी। इहदे बारे भी उन्हें कुछ नहीं लिखा होया। उस तो बाद आपां चलदे हां नेक्स्ट ते, उहदे च उन्होंने लिखा बहुत सारे स्टेप्स लए गए वेरियस मेजर्स कंट्रोल करन वास्ते, जिहड़े वॉर दी भी गल वॉर नहीं दे हुई बारे जी। उन्हें कुछ नहीं लिखा, लेकिन ये काफी हद तक तुहानू लग सकदा कि ये वाला आंसर हो सकता है, क्योंकि ये विच उन्होंने हाँ जी इंफॉर्मेशन वगैरह इकट्ठी की थी। स्टार्टिंग वाले जिहड़ी लाइन सी उहदे च उन्हें लिखा सीगा कि आ चीज कीती गई राइट, लेकिन ठीक है वॉर दे बारे उन्हें कुछ नहीं लिखा, इस करके ये भी नहीं आऊगा। तो उस तो बाद उन्हें क्या फॉर्मुलेशन एंड पब्लिकेशन ऑफ प्रिवेंशन स्ट्रेटजीज, प्रिवेंटिव स्ट्रेटजीज, यानी कि उन्होंने कुछ पॉलिसीज बनाइया इन रोकने वास्ते। प्रिवेंटिव स्ट्रेटजीज होंगे प्रिवेंट मतलब रोकना, ये वास्ते ठीक फॉर्मुलेशन भी किया उन्होंने, यानी कि बनाइया भी, तो पब्लीकेशन भी बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है। पब्लीकेशन मतलब उन्होंने छपवाया, जिम्मे न्यूज पेपर वगैरह जा कि पब्लिश करवाया उन्होंने। ठीक तो तुम हम मैंने दसो बेस्ट हैडिंग केड़ा आया। सेकंड लगा सेकंड बिल्कुल, तो यदा आंसर जेड़ा वो अपना आ जाऊगा सेकंड नंबर ऑप्शन। इस सेकंड नंबर ऑप्शन नु तुसी विचों कट भी देना हैगा या, ठीक है जी। समझ आ गया तुहानू ये, ठीक है। हुण आपां हाँ जी चलदे हाँ हां जी नेक्स्ट। सो नेक्स्ट नु पढ़ के देखो जरा, कहिंदा वा इफ द न्यूज आउटब्रेक केम फ्रॉम द, जदों उन्हां नु बाहरों खबर पता चलदी सी बाहर तों, रिलेशनशिप विद अफेक्टेड कंट्री वार सस्पेंड, वो की करते सी अपने रिलेशन उस कंट्री ने खत्म कर देंगे सी, सस्पेंड कर देंगे सी। फिर इसे ही गल नु उन्हें अगों एग्जाम्पल दे नाल दस्या आ कि जिवें कोई बाहरों कोई किश्ती वगैरह आउंदी सी, माल मूल जिथों आउंदा सी व्यापार का समान, उन्हां नु उत्थे उतारन नहीं सी देंदे रशियन पोर्ट ते, कि जेकर उन्हां नु लगदा सीगा कि इत्थे कोई बीमारी का खतरा हैगा आ जिथों वो जिहड़ी कंट्री तों वो आया आ, जिहड़ी कंट्री तों वो वाला बेड़ा ठीक आया। तो इथों तक तो यही लगता पिया वा कि उन्होंने हाँ जी रिलेशन जिहड़े सीगे सस्पेंड करते, ये नंबर एक चीज हाँ होगी। जी उस तो बाद ठीक उन्हें ना लिंकिंग लैंग्वेज यूज की हुई आ। लिंकिंग लैंग्वेज मतलब है देखो, जी इन एडिशन का मतलब एक स्टेप उन्होंने पिछे ले लिया, पिछे कोई गल करती आ ते हुण ओदे विच कोई वादा कर रहे आ। दूसरी चीज उन्होंने की कीती, ऑल फॉरेनर्स एंटरिंग रशिया फ्रॉम दोज कंट्री हैड टू अंडरगो क्वारंटीन। दूसरा स्टेप उन्होंने की लिया कि उन्होंने पहला तो उन्होंने उन्होंने अपना माल ही नहीं सी उतारन देंदे उत्थे, अपनी जिहड़ी पोर्ट सीगी उन्हां दी, उन्हां नू डॉक नहीं सी करन देंदे। डॉक दा मतलब हुंदा वा माल नू उतारना। हाँ ते जी ठीक दूसरा है स्टेप जी उन्होंने लिया कि उन्होंने कहता कि तुसी क्वारंटीन करना है, जिदा अपने कोरोना दे विच कहा गया सीगा कि इन्ने दिन दा क्वारंटीन है। ठीक है जी फिर उस तो बाद उन्होंने लिखा वा ए जेड़ा टाइम सीगा इहदे च की होया, आफ्टर रिसीविंग न्यूज़ फ्रॉम प्लेग एमडब इन इंग्लैंड, इंग्लैंड ते कुछ ने गल करनी स्टार्ट करती अगो, ए जेड़ा बंदा सीगा इन्ने की कीता, इंग्लैंड दा ही कोई बंदा सीगा, इन्ने चिट्ठी लिखी इन्हां नू, इन्नू चिट्ठी लिखी, इन विच ही अनाउंस द सीसेशन ऑफ, उन्हें क्या कि आपां बंद कर देना इन्नू ट्रेड जेड़ा आ बंद कर देना आ, ठीक है जी, क्योंकि इंग्लैंड दे विच पेंडेमिक ज्यादा सीगा। उस तो बाद उन्होंने लिखा दीज प्रोटेक्टिव मेजर्स, हुण वेखो आ सारे स्टेप लए गए आ, उपर तुहानू समझ आ गया होगा। हाँ जी पहला उन्होंने आ स्टेप लिया, फिर उन्होंने यानी कि पहला उन्होंने माल उतारन दे उपर जिहड़ी सीगी वो पाबंदी लाती सीगी फॉरन वेजल्स दी। दूसरे नंबर ते इन ठीक एडिशन तो सानू समझ आ रहा है कि दूसरा स्टेप उन्होंने की लिया, यानी कि लिंकिंग करने की कोशिश कर रहा है मैं, लिंकिंग लैंग्वेज तुहानू बहुत हेल्प कर रही है।
कि दूसरा स्टेप ठीक है उन्होंने जी। क्वारंटीन वाला लिया हुआ कि उसी क्वारंटीन करना है। दीज दीज मतलब है जो ऊपर स्टेप ले गए आ, प्रोटेक्टिव मेजर्स जेडे सीगे इफेक्टिव हुए, इहदे नाल काफी हद तक फर्क पिया। एज कंट्री डिड नॉट रिकॉर्ड एनी प्लेग ड्यूरिंग द ईयर, उहदे नाल कंट्री च कोई भी दोबारा जेड़ा सीगा केस नहीं आया उस कंट्री दे विच उस बीमारी दा। उस तो बाद अगे पढ़ियो जरा। इट वॉज अंटिल 1692 हाँ डेट अनर प्लेग आउटब्रेक वॉज रिकॉर्डेड इन रशियन प्रोविंस हाँ ऑफ जी, एदो तक ते कुछ नहीं एस्फहान। होया, उन्हें लिखिया वा 1692 तक जेड़ा सीगा ये बीमारी रोगी सीगी ते कुछ भी फर्क नहीं पिया, कोई बीमारी वगैरह नहीं आई। लेकिन उस तो बाद की होया, अनदर प्लेग आ गया, ठीक है जी। हाँ जी उस तो बाद की होया, ये जेड़ी बीमारी आई सीगी कंटिन्यूड फॉर 5 मंथ एंड किल्ड इन्ने बंदे ने मारते, ते उस तो बाद एंड हो गया इस सेंचुरी का, ते आ सारी चीजों गल्लां बातें कर रहा है, ठीक है। फिर उन्हें क्या इन्होंने उदे ते लाया क्वारंटीन करता उन्होंने, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ एक्सप्लेनेटरी पब्लिक हेल्थ नोटिस, ये सब चीजें कर रहा है। सो इस पैराग्राफ में थोड़ा जेकर आप ध्यान ना समझते हैं तो की समझ आया तुम्हें, कि पहला उन्होंने कुछ स्टेप लाए जी। आ जेडे ऊपर दिते हुए आ, उस तो बाद उस स्टेप लैन तो बाद देखो की होया, वो स्टेप लैन तो बाद बीमारी रुक गई। लेकिन वो बीमारी जी रुकी रही सिर्फ ते सिर्फ 1692 तक, जाने की एक लिमिट सीगी, ते वो उतो तक ते ठीक हो गया। उस तो बाद दोबारा बीमारी आ गई, ठीक है, ते उहदे नाल इन्ने बंदे मर गए, ठीक है जी। गल समझ आ गई है तुहानू। जी ये जेड़े सीगे फिर उन्होंने प्रिवेंटिव मेजर ले, फिर दोबारा उन्होंने कुछ जेड़ा सीगे स्टेप ले इन्हू कंट्रोल करने वास्ते, जिहदे विच उन्होंने आइसोलेशन क्वारंटीन ये सारा कुछ। सो हुण आपां चलदे हां पिछे, देखियो जरा हुण तुहानू इहदे चो बेस्ट की लगदा पिया आ, पढ़ के देखो जरा, फर्स्ट वाला पढ़ियो जरा। आउटब्रेक्स ऑफ प्लेग एज अ रिजल्ट ऑफ मिलिट्री कैंपेन्स यदि गल नहीं हुई जी। अर्ली फॉर्म ऑफ ट्रीटमेंट फॉर प्लेग विक्टम्स ये भी नहीं लगता ओके जी। जी। द जनरल लिमिटेशन ऑफ अर्ली रशियन एंटी प्लेग मेजर्स ये विच उन्हें मेजर्स की गल की है, बट कमियां की सीगियां उहदे विच जी इहदे बारे कुछ नहीं लिखा हुआ उन्हें, हाँ जी। ठीक है जी। पार्टली सक्सेसफुल बैंस अगेंस्ट द फॉरेन स्टेट्स अफेक्टेड बाय प्लेग। हाँ सर जी, सक्सेसफुल हो गया जी बैन थोड़ा हल्का जी। हाँ पार्टली होया ना कि थोड़े टाइम लिए रुक गया हाँ जी सीगा, थोड़े बीमारी थोड़े टाइम लिए रुक गई सीगी। टाइम हाँ सो लिए रुक गया हंड्रेड जी। परसेंट फिफ्थ इहदा आंसर जेड़ा आया वो 5 नंबर ही होगा, बाकी भी पढ़ के देख लो जे तुहानू कोई डाउट आया ते। होस्टाइल रिएक्शन फ्रॉम फॉरेन स्टेट टू रशिया रशियन एंटी प्लेग मेजर्स। हाँ कि वो होस्टाइल दूसरियां कंट्रियां रिएक्शन जेड़ियां सीगियां उन्होंने होस्टाइल नजर ना देख दियां सीगियां, इहदे बारे कुछ नहीं हैगा। अगे वेरियस मेजर टू लिमिट आउटब्रेक्स ऑफ प्लेग एसोसिएटेड विद वार। वार दी भी गल नहीं हैगी। हाँ जी, फॉर्मुलेशन एंड पब्लिकेशन ऑफ प्रिवेंटिव स्ट्रेटजीज ये भी हाँ गल जी, नहीं हैगी जिन्हें पब्लिक गल नहीं दी। कि फॉर्मूलेशन या उन्होंने कुछ छुपवाया होवे। सो फिर हाँ देखिए जी ना, तुम्हें आंसर मिल गया नंबर 5, तो नंबर 5 नु ही आपां विचों कट कर दांगे। हुण चलदे हां आपां ठीक। नेक्स्ट वाले ते, सी पैराग्राफ नु पढ़ के देखियो जरा। ड्यूरिंग द 18th सेंचुरी ऑल्दो नन ऑफ द अकरेंस वाज ऑफ सेम स्केल एज इन द पास्ट प्लेग अपीयर्ड इन रशिया सेवरल टाइम्स। फॉर इंस्टेंस फ्रॉम 1703 एंड 1705 प्लेग आउटब्रेक दैट हैड अ रिवेज्ड इस्तांबुल इस्तनबुल, स्प्रेड टू द, इस्तांबुल स्प्रेड टू द कि जगह का नाम ले रहा पोडो। वा, अपन बोले ओके ओके शब्द पढ़ने की लोड़ नहीं है, जगह का नाम ले रहा वा कि कितनों किधर नु फैली ये चीज, स्प्रेड टू दिस, फिर प्रोविंस उन्हें लिखा देन टू दिस। रशिया एंड देन टू दिस आफ्टर डिफीटिंग द सक्सेस इन द बैटल ऑफ पोर्टिवा इन 1709 दिस आर पीटर पीटर एंड ग्रेट डिस्पैच द पार्ट ऑफ द आर्मी टू पोलैंड वेयर प्लेग हैड बीन रेस्ट रेगिंग फॉर 2 ईयर्स डिस्पाइट प्रिवेंटिंग दैट डिसीज स्प्रेड अमंग द रशियन ट्रूप। ठीक है जी, 1710 द हम थोड़ा प्लेग जा इन्हू समझने की रेजिस्टर कोशिश करो, पहला जिन्ना टेक्स्ट पढ़िया थोड़ा जा इन्हू दिमाग च सेट करने की कोशिश करो जरा। सर इत्थे वार दी गल हो रही है जी।
वार दी गल हो रही है, वार वाला ही आंसर आऊगा, बट दो अच्छा आंसर हैगे आ वार वाले ही। एक ते हैगा सीगा ए वाला 8 नंबर, हाँ जी, फर्स्ट एक तो कोल हैगा या फर्स्ट वाला। वाला ही। इन्हां दोनों चो एक आंसर आ, हुण इन्हां दोनों चो तुसी देखना वा बेस्ट केड़ा आ। इनू समझ लो चंगी तरह, पहले का मीनिंग भी समझ लो, ये भी समझ लो। आउटब्रेक्स ऑफ प्लेग एज अ रिजल्ट ऑफ मिलिट्री कैंपेन्स। समझ गए इहदा मतलब? हाँ जी, हाँ, कि मिलिट्री जिहड़ी सीगी उहने कैंपेन कीता जिहदे करके बीमारी फैल गई, ठीक है। ठीक ते दूसरा इन्हें क्या, बहुत सारे मेजर्स टू लिमिट, मतलब कि वार दे नाल संबंधित बीमारी नु रोकण वास्ते बहुत सारे मेजर्स लए गए कंट्रोल करने वास्ते, टू लिमिट लिखिया ने, समझ के गल। जी, हुण देखियो जरा इन्हां चो बेस्ट तुहानू की लगदा, थोड़ा थोड़ा मीनिंग बनाउण दी कोशिश करो, थोड़ा पढ़ो। देखो पास्ट च उहने पहला लिखिया वा कि 18वीं सदी दे विच भावें कि कोई भी जिहड़ी सीगी इक्को जे स्केल दे उपर इहदी बीमारी दी है नहीं सीगा, कितें वध सीगी कितें घट सीगी। प्लेग जिहड़ा सीगा रशिया दे विच बहुत वारी फैलिया, ठीक है जी। इन्नी गल उहने क्लियर करती। फिर उन्होंने उदाहरण दे के दस्या आ, एक टाइम फ्रेम दसता सानू, और उस तो बाद दस्या वा कि ये जिहड़ी बीमारी आ ये किधरों किधर नू फैली आ, ये गल कर रहा बस, ठीक है जी। स्प्रेड हुई ठीक किधरों किधर नू, आ कुछ जगह जगह का नाम दस्या इन्हें, इधरों इधर नू, जी, फिर इधर नू गई। फिर उस तो बाद उन्हें कहा आफ्टर डिफीटिंग द बैटल इन पोल्टवा, टी स्टार जिहड़ा सीगा कितने गया, टी स्टार जिहड़ा सीगा उन्हें डिस्पैच, उन्हें अपनी आर्मी जिहड़ी सीगी पोलैंड भेजती, ठीक है, ठीक जिथे जिहड़ी बीमारी सीगी वो पिछले 2 सालों तो चल रही सीगी, ठीक है। ते जी, कहिंदा वा कि इन्होंने फिर भी उन्हें बचाने की कोशिश की, डिस्पाइट कि उन्होंने प्रिवेंटिव मेजर ले सीगे जिहड़े छुपाई गए सीगे उत्थे लड़न वास्ते पोलैंड दे विच, पर फिर भी की होया, डिस्पाइट शब्द बहुत इंपॉर्टेंट है, कि भावें कि उन्होंने कुछ बचाव करने वास्ते कुछ फॉलो कीतियां सीगियां चीजा जिहड़े छुपाई गए सीगे, पर जिहड़ी बीमारी सीगी वो इन्हां नू लग गई। ट्रूप्स हुंदे आ आर्मी वाले ऑफिसर, ठीक ते वो जिहड़े आर्मी ऑफिसर सीगे 1710 दे विच ये जिहड़ी सीगी वो द प्लेग रीच्ड रिगागो ने फिर कोई जगह का नाम लिया वा जिथे ये बहुत ज्यादा एक्टिव रही 1711 तक, और इन्ने लोगों की जिंदगी जिहड़ी आ वो खतरे च पै गई सीगी या मर गए सीगे वो। फिर उस तो बाद उन्हें लिखा ड्यूरिंग अच्छा दिस पीरियड रशिया बिसीज्ड, बिसीज्ड हुंदा वा किसी चीज नू घेरा पा लेना, उन्होंने बिसीज कर लिया। आफ्टर स्वीडिश हैड सरेंडर, सरेंडर उन्होंने करता, ते जिहड़ी रशियन आर्मी सीगी उन्होंने की कीता, उन्होंने इन्ने सोल्जर जिहड़े सीगे मर गए बीमारी दे करके, जी, ते रशियन मिलिट्री जिहड़ी सीगी क्रोनिकल ऑफ द टाइम नोट दैट मोर शोल्डर डाइड ऑफ द डिजीज, की इन्ने शोल्डर साडे शोल्जर जिहड़े आ बीमारी करके मर गए आफ्टर कैप्चर रीगा दैन फ्रॉम एनिमी फायर सीज ऑफ द सिटी, ठीक है जी। सो एदे विच गल सारी उन्हें आर्मी की कीती है कि आर्मी जिहड़ी सीगी वो गई किसी कंट्री दे विच जदों उन्होंने अटैक किया हाँ पोलैंड ते, पोलैंड गए, इत्थों मेन कहानी स्टार्ट होंगी है। वो पोलैंड गए उत्थे वो बीमारी चलती पई सीगी, उन्होंने बचाने की कोशिश ते की अपने आप नू, पर फिर भी वो उत्थे बीमारी उन्होंने फैल गई रशियन ट्रूप्स नू। ते उस तो बाद की होया, वो जड़े सीगे प्लेग जड़ी सीगी उन्हां दी कंट्री च वड़ गई जाके, ठीक है। उस तो बाद 1711 तक इदां ही वो चलता रहा, ठीक है। इन्नियां जिंदगियां जड़ियां सीगियां उन्हां दे देश दियां खराब हो गईयां। देखो आर्मी नू बीमारी लगी ते आर्मी वालियां ने इन्नियां जाना, जाने के आर्मी वाले वालियां दे करके इन्नी ज्यादा जड़ी सीगी जिंदगी जड़ी सीगी खराब हो गई लोगों की। इस पीरियड दे विच अच्छा रशिया ने फिर अटैक घेरा पा लिया, इस कोई जगह का नाम है ये पता नहीं कितने हैगी है। ते उस तो बाद इन्हें सरेंडर करता स्वीडिश ने, ते उस तो बाद जिहड़ी रशियन आर्मी सीगी उन्हां दे बारे दस्सदा पिया वा कि इन्ने शोल्डर उन्हां दे जिहड़े सीगे मार गए शोल्जर। सो देखो जरा हुण तुहानूं दोनां चों बेस्ट किहड़ा लगदा? लगता हाँ जी फर्स्ट लगदा है, फर्स्ट। बिल्कुल इहदा आंसर फर्स्ट ही हैगा है जी। सो देख रहे समझ के करोगे ना तां ही सही होणगे, ये थोड़ी स्पीड स्लो चलूगी लेकिन एक्यूरेसी वधाउणी है तां समझ के करना पऊगा।
ਨੈਕਸਟ ਤੇ ਚੱਲਿਓ ਜਰਾ ਹੁਣ। ਟੀ ਸਟਾਰ ਪੀਟਰ ਆਈ ਇੰਪੋਜ਼ਡ ਸਟ੍ਰਿਕਟ ਮੇਜ਼ਰ ਟੂ ਪ੍ਰੀਵੈਂਟ ਦਾ ਸਪਰੈਡ ਆਫ ਪਲੇਗ ਡਿਊਰਿੰਗ ਦਿਸ ਕੰਫਲਿਕਟਸ ਸੋਲਜਰ ਸਸਪੈਕਟਡ ਆਫ ਬੀਂਗ ਇਨਫੈਕਟਡ ਵਰ ਆਈਸੋਲੇਟਡ ਐਂਡ ਟੇਕਨ ਟੂ ਏਰੀਆ ਫਾਰ ਫਰੋਮ ਮਿਲਟਰੀ ਕੈਂਪਸ ਇਨ ਇਨ ਅਡੀਸ਼ਨ ਕੈਂਪਸ ਵਰ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਟੂ ਸੈਪਰੇਟ ਡਿਵੀਜ਼ਨਸ ਡਿਟੈਚਮੈਂਟਸ ਐਂਡ ਸਮਾਲਰ ਯੂਨਿਟਸ ਆਫ ਸੋਲਜਰਸ ਵੈਨ ਪਲੇਗ ਰੀਚਡ ਨਾਰਵਾ ਲੋਕੇਟਡ ਇਨ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟ ਡੇ ਇਸਟੋਨੀਆ ਐਂਡ ਥ੍ਰੈਟਡ ਟੂ ਸਪਰੈਡ ਟੂ ਪੀਟਰਸਬਰਗ ਦਾ ਨਿਊਲੀ ਬਿਲਟ ਕੈਪੀਟਲ ਆਫ ਰਸ਼ੀਆ ਟੀ ਸਟਾਰ ਆਈ ਓਰਡਰਡ ਦ ਆਰਮੀ ਟੂ ਕੋਡਨ ਆਫ ਦ ਇੰਟਾਇਰ ਬਾਉਂਡਰੀ ਅਲੋਂਗ ਦਾ ਲੂਗਾ ਰਿਵਰ ਇੰਕਲੂਡਿੰਗ ਟੈਂਪਰੇਰੀ ਹਾਲਟਿੰਗ ਆਲ ਐਕਟੀਵਿਟੀ ਔਨ ਦਾ ਰਿਵਰ ਓਕੇ ਸੋ ਦੇਖੋ ਇਹ ਬਿਮਾਰੀ ਫੈਲ ਗਈ ਸੀਗੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਪਿਛਲੇ ਪੈਰਾਗ੍ਰਾਫ 'ਚ ਆਪਾਂ ਇਹੀ ਪੜ੍ਹਿਆ। ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹਾਂਜੀ ਇਹਨੇ ਆਹ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਸੀਗਾ ਇਹਨੇ ਕੁਝ ਕੀਤਾ ਆ, ਕੁਝ ਸਟ੍ਰਿਕਟ ਐਕਸ਼ਨ ਲਏ ਆ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਰੁਕਿਆ ਜਾਵੇ ਇਸ ਬਿਮਾਰੀ ਨੂੰ। ਫਿਰ ਉਹਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ੋਲਡਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੇ ਸ਼ੱਕ ਸੀਗਾ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਇਨਫੈਕਟਡ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਈਸੋਲੇਟ ਕਰਤਾ, ਠੀਕ ਆ ਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਕੈਂਪ ਕੁੰਪ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੱਖਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਉਸ ਤੋਂ ਇੱਕ ਅਗਲਾ ਸਟੈਪ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਲਿਆ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਕੈਂਪ ਸੀਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਕੀਤਾ, ਸੈਪਰੇਟ ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਬਣਾਤੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ। ਜਾਣੀ ਕਿ ਆ ਸਾਰੇ ਹਾਂਜੀ ਸਟੈਪਸ ਦੱਸਦਾ ਪਿਆ ਵਾ ਕਿ ਉਸ ਬਿਮਾਰੀ ਨੂੰ ਰੋਕਣ ਵਾਸਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਸਟੈਪਸ ਲਏ ਆ। ਹਾਂਜੀ ਇਨ ਇਨ ਆਰਡਰ ਟੂ ਪ੍ਰੀਵੈਂਟ ਦਾ ਮੂਵਮੈਂਟ ਆਫ ਪੀਪਲ ਐਂਡ ਗੁੱਡਸ ਫਰੋਮ ਨਾਰਵਾ ਟੂ ਸੇਂਟ ਪੀਟਰਬਰਗ ਐਂਡ ਨੋਵਗਰੋਡ ਰੋਡ ਬਲੋਕਸ ਐਂਡ ਚੈੱਕ ਪੁਆਇੰਟਸ ਵਰ ਸੈਟ ਅਪ ਆਲ ਦਾ ਔਨ ਦਾ ਰੋਡ ਦਾ ਟੀ ਸਟਾਰਸ ਆਰਡਰ ਵਰ ਰਿਗੋਰਸਲੀ ਇਨਫੋਰਸਡ ਐਂਡ ਦੋਜ਼ ਹੂ ਡਿਸਅਬੋਇਡ ਵਰ ਹੰਗ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਆਰਡਰ ਜਿਹੜੇ ਸੀਗੇ ਉਹ ਗਾਰਡਨ ਆਫ ਇੰਟਾਇਰ ਬਾਉਂਡਰੀ ਅਲੋਂਗ ਦਾ ਰਿਵਰ ਰੂਵਰ ਕੁਛ ਨੇ ਦੱਸੀ ਟੈਂਪਰਰੀ। ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਜਰਾ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਕੁਛ ਸਮਝ ਆ ਰਿਹਾ ਵਾ, ਅਗਲੀ ਲਾਈਨ ਵੀ ਵੈਸੇ ਪੜ੍ਹ ਹੀ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਮੂਵਮੈਂਟ ਰੋਕਣ ਵਾਸਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਵਾ, ਚੈੱਕ ਪੁਆਇੰਟਸ ਵਗੈਰਾ ਵੀ ਬਣਾਤੇ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਸੋ ਇਸ ਪੈਰਾਗ੍ਰਾਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ 'ਚ ਕੀ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਨੂੰ? ਸਰ ਸਟੈਪਸ ਲਏ ਹੋਏ ਨਹੀਂ ਇਹ ਸਟੈਪਸ ਲਏ ਹੋਏ ਨੇ ਆਰਮੀ ਨਾ, ਜੇ ਦੇਖੋ ਜਰਾ ਹਾਂਜੀ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਪਿਆ ਆ। ਸਾਰੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਟੈਪ ਲਏ ਹੈਗੇ ਆ ਇਹਨੂੰ ਰੋਕਣ ਵਾਸਤੇ। ਔਰ ਇਹ ਇਸ ਪੈਰਾਗ੍ਰਾਫ ਚ ਉਹਨੇ ਹੀ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਵਾਰ ਦੇ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜਾ ਸੀਗਾ ਸ਼ੋਲਡਰ ਜਿਹੜੇ ਸੀਗੇ ਉਹ ਇਨਫੈਕਟਡ ਹੋ ਗਏ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਟੈਪਸ ਲੈਣੇ ਪਏ। ਤੋ 7 ਨੰਬਰ ਆਪਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਇਹ ਆਪਣਾ ਆਂਸਰ ਆ ਜਾਊਗਾ। ਅਗਲੇ ਤੇ ਚੱਲਦੇ ਆ ਆਪਾਂ, ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈਡਿੰਗ ਬਚੇ ਆ 7th ਲੱਗਦਾ ਜੀ ਈ ਪੈਰਾਗ੍ਰਾਫ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਦੇਖਿਓ। However, although the Russian authorities applied such methods to contain the spread of disease and limit the number of victims, all of measures had a provisional character. They were intended to respond to specific outbreak and were not designed as a coherent set of measures to be implemented systematic at the first sign of plague. The advent of such standard response system came a few year later. ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਇੱਥੇ ਉਹਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਆ, ਆ ਵੇਖੋ ਪਹਿਲੀ ਜਿਹੜੀ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਪੁਆਇੰਟ ਹੈ ਨਾ ਇਹੋ ਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਿੰਟ ਦੇ ਰਿਹਾ ਆ। ਪਿਛਲੇ ਪੈਰਾਗ੍ਰਾਫ ਚ ਹਾਂਜੀ ਆਪਾਂ ਕੀ ਪੜਿਆ ਸੀਗਾ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਥੋੜਾ ਚੇਤਾ ਰਹੇ, ਕੀ ਪੜਿਆ ਸੀਗਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੁਝ ਸਟੈਪਸ ਲਏ ਸੀਗੇ ਤੇ ਇੱਥੋਂ ਉਹਨੇ ਕੀ ਸਟਾਰਟ ਕੀਤਾ ਆ। ਹਾਊ ਐਵਰ ਮਤਲਬ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਸਟੈਪ ਲਏ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉਲਟੇ ਕੁਛ ਲਿਖਣ ਲੱਗਾ ਆ ਇਹ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਜਾਣੀ ਕਿ ਪਿਛਲੇ ਵਾਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨੇ ਰੋਕਣ ਵਾਸਤੇ ਸਟੈਪ ਲਏ ਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨੇ ਸਟਾਰਟਿੰਗ 'ਚ ਲਿਖਤਾ ਵਾ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਸਮਝ ਲਓ ਕਿ ਬਟ ਯਾਨੀ ਕਿ ਸਾਈਨ ਪੋਸਟ ਉਹਨੇ ਕਰਤਾ ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਕੰਟਰਾਸਟ ਕਰਤਾ ਹੈ। ਕਹਿੰਦਾ ਭਾਵੇਂ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਰਸ਼ੀਅਨ ਜੀ ਅਥਾਰਟੀ ਸੀਗੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਵਾਲੇ ਮੈਥਡ ਅਪਲਾਈ ਤੇ ਕਰ ਲਏ ਲਿਮਿਟ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਬਿਮਾਰੀ ਘਟ ਜੇ, ਬਟ ਇੱਥੇ ਫੇਰ ਕੌਮਾ ਹੈਗਾ ਵਾ, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਮੈਜਰ ਸੀਗੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਵੀਜ਼ਨਲ ਕਰੈਕਟਰ ਸੀਗੇ ਕੁਛ, ਦੇ ਵਰ ਇੰਟੈਂਡਡ ਟੂ ਰਿਸਪੋਂਡ ਸਪੈਸੀਫਿਕ ਆਊਟਬ੍ਰੇਕ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਸਟੈਪ ਸੀਗੇ ਇਹ ਕੁਛ ਹੱਦ ਤੱਕ ਹੀ ਕਾਮਯਾਬ ਸੀਗੇ, ਸਪੈਸੀਫਿਕ ਆਊਟਬ੍ਰੇਕ ਰਿਸਪੋਂਡ ਕਰ ਸਕਦੇ ਸੀਗੇ, ਵਰ ਨਾਟ ਡਿਜ਼ਾਈਨਡ ਐਜ਼ ਏ ਕੋਹੀਰੈਂਟ ਸੈਟ ਆਫ ਮੇਜਰਸ ਟੂ ਬੀ ਇੰਪਲੀਮੈਂਟਡ ਸਿਸਟਮੈਟਿਕਲੀ ਐਟ ਫਸਟ ਸਾਈਨ ਆਫ ਪਲੇਗ, ਦਾ ਐਡਵੈਂਟ ਆਫ ਸੱਚ ਏ ਸਟੈਂਡਰਡ ਰਿਸਪੋਂਸ ਸਿਸਟਮ ਕੇਮ ਫਰੋਮ ਫਿਊ ਈਅਰਸ ਲੇਟਰ। ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਪਿੱਛੇ ਜਾ ਕੇ, ਜਾਣੀ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਕੁਛ ਕੱਟ ਰਿਹਾ ਵਾ ਉਹ, ਦੇਖਿਓ ਜਿਹੜੀਆਂ ਠੀਕ ਆਪਸ਼ਨਸ ਹੈ ਜੀ ਬਚੀਆਂ ਹੈ। ਸਰ ਫੋਰਥ ਜੀ ਹਾਂ ਆ ਗਈਆਂ ਨਾ ਲਿਮਿਟੇਸ਼ਨ ਇਹਦੇ ਚ, ਸਟੈਪ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹਾਂਜੀ ਲਏ ਸੀਗੇ ਲੇਕਿਨ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਮੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ,
ਲਿਮਿਟੇਸ਼ਨ ਸੀਗੀਆਂ ਉਹਦੇ 'ਚ। ਸੋ ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਆਨਸਰ ਸੀਗਾ ਉਹ ਆਪਣਾ ਆ ਜਾਊਗਾ ਫੋਰ। जिन स्टूडेंट्स को लिस्ट ऑफ हेडिंग में प्रॉब्लम आ रही है, मेरे ख्याल से काफी हद तक मैंने उनको अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कर दिया है, तो ऐसे ही हम क्लास में एक्सप्लेन करते हैं स्पेसिफिक क्वेश्चंस को लेके। जिन स्टूडेंट्स को ऑनलाइन क्लासेस चाहिए, आपको स्क्रीन के ऊपर नंबर दिख रहा है, आप संपर्क कर सकते हैं, आपको जो है बिल्कुल अफोर्डेबल रेट के ऊपर क्लासेस मिल जाएंगी। थैंक यू सो मच। चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए।